मित्रों, आज मैं उन छोटे बच्चों के लिए एक सीधा साधा सरल उपाय लेके आया हूं जिनको कुक्कर खांसी, भयंकर खांसी हो जाती है और बंद नहीं होती, जिससे उनकी पसलियां चलने लगती हैं और उन्हें बहुत परेशानी का सामना करना पड़ता है। बेचारे छोटे छोटे बच्चे रोते हैं, उन्हें देखकर मेरा दिल हिल सा जाता है, क्योंकि मेरे घर में भी बहुत सारे छोटे बच्चे हैं, नाती पोते। तो उनके लिए मैं ये छोटा सा सरल उपाय करता हूँ जो आपको भी बताए दे रहा हूँ। ये हैं अखरोट की गिरी जो मैंने तवे पर बिछा रखी है, ये दिखाने के लिए कि ये अखरोट की गिरी है। और अखरोट की गिरी आप इस तरह से देखें, ये है अखरोट की गिरी। एक अखरोट में 2 गिरी निकलती हैं और ये ड्राई फ्रूट में आता है, सूखे मेवों में ये प्रयोग किया जाता है। तो ऐसे बच्चों को जिनको भयंकर खांसी हो रही है और खांसी रुकने का नाम नहीं ले रही है, उनके लिए मैं सीधा साधा सरल उपाय बता रहा हूं। तो एक आधा अखरोट ले लें, ये आधा अखरोट है। तो मैंने बताया था एक अखरोट में 2 पीस निकलते हैं, 2 टुकड़े निकलते हैं। तो एक टुकड़ा ले लें। तो इसको तवे पर दोनों तरफ से भून लें। तो मैंने ये भून लिया है, देखो, तो भून लिया है और भूनने के बाद आपको दिखा रहा हूं। और ये बहुत सारे जो अखरोट में दिखाने का मेरा उद्देश्य यही है कि आप पहचान लें कि ये अखरोट है। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि ये क्या है, वो क्या है। तो ये अखरोट है, इसको इंग्लिश में वालनट बोलते हैं। और तो इसको ये तवे पर भूनने के बाद में जिस बच्चे को खांसी भयंकर हो रही है उसको खिला दें और थोड़ा सा केवल 10 से लेकर 20 ml पानी पिला दें। तो आप देखेंगे कि केवल 10 से 20 मिनट के अंदर उस बच्चे की खांसी, जो वो भयंकर खांस रहा था, तुरंत रुक जाएगी। इस तरह से अगर कोई व्यक्ति अपने बच्चों को, जिनको खांसी होती है, काली खांसी होती है, कुकर खांसी होती है, भयंकर खांसी होती है, खांसते खांसते उल्टियां हो जाती हैं, ऐसे बच्चों को अगर आधा अखरोट की गिरी को सेक कर थोड़े से पानी के साथ खिला देते हैं तो 5 से 7 दिन के अंदर भयंकर से भयंकर खांसी छोटे बच्चे को छोड़कर चली जाती है। ये बहुत सीधा सादा सरल उपाय मैंने छोटे बच्चों के लिए डाला है और इसका फायदा शहरी लोग भी उठा सकते हैं और ग्रामीण क्षेत्र के लोग भी उठा सकते हैं। तो एक बार अवश्य प्रयोग करके देखें। अगर ये मेरा चैनल आपको अच्छा लगता है तो मित्रों इसको सब्सक्राइब कर दें और अपने मित्रों को शेयर करना ना भूलें, शायद उनको भी इसकी आवश्यकता हो। इसी के साथ नमस्कार। नेत्रपाल दुर्गादास कुशवाहा, कल्याण।